हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास यहाँ पर रेडमी कंपनी का मोबाइल है और आपके मोबाइल में यहाँ पर साउंड में प्रॉब्लम आता है। यहाँ पे आपके फ़ोन में जब आप लोग यहाँ पर कोई भी वीडियो वॉच करते हैं तो यहाँ पे साउंड नहीं आता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस, यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है, क्योंकि रिस्टार्ट करने के बाद आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। तो आपको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल का वॉल्यूम बटन चेक कर लेना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपके फ़ोन में साइलेंट मोड हो जाता है तो भी आपको यहाँ पर इस तरीके से प्रॉब्लम आता है। तो वॉल्यूम बटन आप लोग यहाँ पर चेक कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल में कभी-कभी क्या होता है कि आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में ब्लूटूथ ईयरबड वगैरह यूज़ करते हैं, तो वो जो है कनेक्ट ही रह जाता है। आप लोग यहाँ पर उसको बंद ही नहीं कर पाते हैं, ब्लूटूथ से बंद नहीं कर पाते हैं। तो इसके वजह से भी आपको यहाँ पे साउंड में प्रॉब्लम आ सकती है। तो एक बार चेक कर लीजिए कि आपके मोबाइल में ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट तो नहीं है, ठीक है ना? तो इसको भी आप लोग चेक कर लीजिए। और कभी-कभी क्या होता है कि अगर आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट आया रहता है, बट आप लोगों जो है बहुत दिनों से अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं करते हैं, तो इस वजह से भी आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाता है। तो आपको यहाँ पर अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है, ताकि आपको और कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को ना मिले। और आपको यहाँ पर क्या करना है कि दोस्तों, हो सकता है कि आपके मोबाइल के स्पीकर में यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है, जो कि एक तरीके से यहाँ पर हार्डवेयर का प्रॉब्लम रहता है। तो ऐसे में आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल को अपने आसपास के मोबाइल शॉप में ले जाके वहाँ पर आपको जो है बताना है कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रहा है। फिर वो जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व यहाँ पर कर देगा दोस्तों।